उनकी नहीं बना रहे, इनकी बना रहे हैं जो आप बदमाशी कर रहे हैं। तो क्यों कर रहे हो यार बंदे? धक्के ना दें, धक्के ना दें, धक्के ना दें, धक्के ना दें, पीछे अपने अपना काम करें, धक्के ना दें। ये देखें जी, शहबाज गिल साहब की कराहने की आवाजें यहाँ तक आ रही हैं, वो उनकी तकलीफ यहाँ तक नजर आ रही है। अल्लाह अकबर। पीछे हो जाओ, पीछे पीछे जा भाई, पीछे हो जाए, पीछे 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 पीछे, बस ठीक है। कोई बंदा नहीं देगा, यहाँ पर